हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल होम रेमेडीज़ बाय सोनिया। क्या आप खांस कर परेशान हो गए हैं और बहुत सारे उपाय करने के बाद भी आपकी खांसी नहीं जा रही है? क्या आपकी नाक बंद है और छींकें आ रही हैं और आप सर्दी खांसी से परेशान हैं? तो ये रेमेडी मैं लाई हूँ आपके लिए। ये तुरंत आपको फ़ायदा करेगी। ये बच्चों बड़ों सभी के लिए है। तो चलिए चलते हैं रेमेडी की ओर। लेकिन उससे पहले आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो चलिए चलते हैं रेमेडी की ओर। इसके लिए हमें लेने हैं 20 दाने काली मिर्च के और 10 दाने लेने हैं हमें लौंग के। लौंग हमें फूल वाली लेनी है, देखिए ऐसी। अब हमें गरम पैन में इन दोनों को डाल देना है, काली मिर्च और लौंग को रोस्ट करेंगे अब इन्हें। मीडियम फ्लेम पे ही इसे रोस्ट करना है। 1 से 1.5 मिनट के लिए ही इन्हें रोस्ट करें। अब हमारी लौंग और मिर्च भुन चुकी हैं। देखिए भुनने के बाद ये लौंग कितनी ज़्यादा मोटी हो गई है। अब हमें इन्हें पीसकर इसका पाउडर बना लेना है। ये देखिए मैंने पाउडर बना लिया है इसका। अब हम अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे और फिर उसको कस के उसका रस निकाल लेंगे। अब मैंने अदरक को कस लिया है। अब हम किसी साफ़ कपड़े में कॉटन के कपड़ा लेकर उसे उसमें रखकर रस निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने रस निकाल लिया है इसका। अब हमें एक बाउल लेना है, उसमें 2 चम्मच हम शहद ऐड करेंगे। हमने जो काली मिर्च और लौंग का पाउडर बनाया था उसमें से हम 4 चुटकी इसमें शहद में ऐड कर देंगे। आप इस बचे हुए पाउडर को, काली मिर्च और लौंग के पाउडर को एयर टाइट डिब्बे में स्टोर करके रख लें और जब भी आपको ज़रूरत हो तब आप इसे यूज़ करें। 1 चुटकी सेंधा नमक डालें, 1 चुटकी हल्दी पाउडर, जो हमने अदरक का रस निकाला था उसको इसमें मिला देंगे। इसके बाद इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये बनने के बाद कुछ इस तरह दिखेगा। तो चलिए अब बताती हूँ इसको आपको लेना कैसे है। को आपको सुबह खाली पेट लेना है और इसके बाद आधे घंटे तक ना आपको कुछ खाना है ना ही कुछ पीना है। और फिर दूसरे टाइम आपको ये लेना है रात को सोते समय। पानी आपको बिल्कुल भी नहीं पीना है। इससे आपकी सर्दी, जुखाम, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप मेरी इस रेमेडी को फॉलो कीजिए और खांसी जुखाम को हमेशा के लिए बाय बाय कह दीजिए। आशा करती हूँ आपको मेरी रेमेडी यूज़फुल लगी होगी। आप इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको कैसे रिजल्ट्स मिले हैं। धन्यवाद।